Hello students, welcome to my lecture. Today we are going to do children's English subject, section 3, writing skill, 3.5, drafting of virtual messages. We already learned drafting of virtual messages means doing a communication. Right children's, drafting of virtual messages means doing a communication. See, what is the drafting virtual communication or drafting a virtual messages? That is what, when we communicate with the people who are not physically present in front of us. So that type of communication we says what? That type of communication, virtual communication. When maybe your friend, maybe your mother, maybe your father, maybe your relative, when they are what? Physically not present front of you. So you are doing that communication with the help of what? Mobile phone. We can say also cell phone. So that type of communication is known as what? Virtual communication. We already know children's, communication is essentially a human trait. Though other living beings also communicate among themselves at a basic level, human communication is quite advanced and complex. Transmission and reception of idea, thoughts, feelings and information in a mutually comprehensible way is called what? Communication. And we already learned in last lecture, communication is what? There are three types of communication: oral, written and virtual communication. Then afterwards, in last lecture, we also studied children type of what is message. We learn what? Message. Message is what? It is an informal mode of communication. It is an informal mode of communication. So here what happened? Here first receiver of the informer process the data, and then what happened? Transcript the virtual element in the form of a message to the intended receiver, who is generally a third party, right? Here what happened? Sender sent the message to the receiver, and that message is regarding which party? That is regarding third party. Okay, and then afterward we learn type of messages. There we learn how many type of messages? Four type of messages: positive message, negative message, neutral message and passive message. Then afterward we learn virtual communication, and already I told virtual communication is what? When we are doing a communication with people. People means with our friend, with our relative, with your grandparents or parents who are not physically present in front of us. So that type of communication is what? That is the virtual communication, right? Then afterwards we learn children major type of messages. I already taught you there are six type of messages. First one is directional message, second one is message of possibility, third one is message of reality, and fourth one is what? Message of necessity. Then fifth one is new idea messages. Then afterwards what we learn? Reframing messages, right children's? So although when we learn all messages, then we come to know what? Virtual communication. What? Virtual communication means it has a what? It has now created a cost effective, and it is what? It is time saving, right? It create what? Time saving environment of information transfer. It also what? Virtual communication or virtual sending messages or virtual communication, it is available all 24/7 days, right? All these makes virtual communication the mainstay of information transfer in the year to come, right? Now in early years it will become front of us. Now today we are going to learn
going to learn message writing. So first of all, we have to come to know what is the message writing, right now, children? So see, in picture, children, today what, everyone has what, phone in your hand, right? Maybe me, maybe you, maybe your friend or parents or relative. Today each and every children's what, they hand their what, Android phone. Generally we see each and everyone have what, had in their hand mobile phone, right? That is Android mobile phone. अभी किसी के पास जो है नॉर्मल सेल फोन नहीं रहता. सबके पास कैसा फ़ोन रहता है? सभी के पास एंड्रॉयड फ़ोन रहता है, हमें देख चुके हैं. सो मोबाइल फ़ोन से व्हाट वी आर डूइंग, वी आर सेंडिंग द मैसेजेस टू एनीवन, राइट चिल्ड्रन? सी, बट व्हाट हैपेन, ईच एंड एवरी प्लेसेस वी कैन सेंड द मैसेज, बट सम प्लेसेस इज ओवर देयर इन आर कंट्री, बट नॉट in our country, but in the old world, in the whole world, some places are over there where we are not allowed to use the cell phone. Means children, कि हम क्या करते हैं, कहीं भी फोन यूज करके मैसेज दे सकते हैं, ले सकते हैं, मीन्स वी कम्युनिकेट कर सकते हैं दूसरे से, अपने रिलेटिव से, फ्रेंड से, पेरेंट्स से. बट अब बहुत से ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, मोबाइल फोन नहीं यूज कर सकते हैं, वहाँ पर प्रोहिबिटेड है, राइट? सो ऐसे प्लेसेस कौन कौन से हैं, वो क्या है, दैट इज स्कूल है, या तो फिर आपका कॉलेज है. व्हेन लेक्चर इज गोइंग ऑन एट दैट टाइम यू आर नॉट अलाउटेड टू पिक अप द फोन, और यू आर नॉट अलाउटेड टू कम्युनिकेट विथ योर पेरेंट्स, फ्रेंड्स और एनी वन, राइट? एंड नेक्स्ट इज वॉट, हॉस्पिटल है जहाँ पर आप सकते हैं. इन हॉस्पिटल व्हाट हैपेंड, इन हॉस्पिटल में डिस्टर्बेंस अलाउड नहीं है. तो ऐसे जो प्लेसेस हैं वहाँ पर हम सेलफोन उठा नहीं सकते, क्योंकि इसके वजह से क्या होता है, डिस्टर्ब होता है. जैसे गवर्नमेंट ऑफिसेस हैं कहीं कहीं, वहाँ पर भी लिखा रहता है कि सेलफोन प्रोहिबिटेड. तो वहाँ पर भी हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पर फ़ोन नहीं उठा सकते हैं. क्यों? क्योंकि इसके वजह से क्या हो जाता है कि ये वहाँ का जो क्लाइमेट है, जो वहाँ का इन्वायरमेंट है, वो क्या हो जाता है, वहाँ का इन्वायरमेंट जो है क्या हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है. पहले भी हमें मालूम है, दैट्स वाई वॉट, इन सब प्लेसेस पे क्या है, मोबाइल फ़ोन क्या है, बैंड है. तो वहाँ पर मोबाइल फ़ोन नहीं यूज कर सकते हैं. तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम तब क्या करते हैं, अगर हमें फ़ोन वहाँ नहीं कर सकते हैं तो हम वहाँ से बाहर आते हैं. तो क्या करते हैं, हम वहाँ पर मैसेज सेंड करते हैं. किसको सेंड करते हैं, जिसका फ़ोन आया है कि वी आर इन स्कूल और वी आर इन लेक्चर, राइट? कि हम लेक्चर में हैं, या मैं हॉस्पिटल में हूँ, या मैं आपसे बातचीत नहीं कर सकता, तो वी आर राइटिंग अ मैसेज. एंड दैट्स वाई इट इज़ वॉट, वेरी कंपल्सरी वी हैव टू नो द वॉट, हाउ टू राइट अ मैसेज. सो चिल्ड्रंस वॉट, दो द टेक्स्ट मैसेज हैज बिकम वॉट, क्वाइट कॉमन नाउडे, राइट? आज के दुनिया में जो टेक्स्ट मैसेजेस हम लिख रहे हैं वो क्या हो गए, बहुत कॉमन हो गए हैं. दे आर स्टिल ओकेजन्स वेयर वी नीड टू ड्रॉप अ रिटन मैसेज, राइट? ऑलरेडी आई टोल्ड, वेन यू आर कॉलेज, सपोज उसमें आपके मम्मी का फ़ोन आ गया, तो आप लिख के भेज सकते हो कि मैं क्या हूँ, मैं लेक्चर में हूँ. सो मम्मी कैन अंडरस्टैंड कि आपका लेक्चर चल रहा है, तो वहाँ पर हो तो आप फ़ोन नहीं उठा सकते हो. मे बी यू आर इन हॉस्पिटल, सो यू विल से वी आर इन हॉस्पिटल, राइट? या तो ऑफिस में हूँ, आप ऐसा मैसेज डाल सकते हो. तो ये सब मैसेज डालने के लिए क्या कंपलसरी है, वी शुड नो हाउ टू राइट अ मैसेज. सो हियर व्हाट हैपन, ओकेजनली यहाँ पर क्या कर सकते हैं, वी हैव टू ड्राफ्ट अ रिटन मैसेज, वॉइस मैसेज वी आर नॉट अलाउटेड टू सेंड. सो हियर हम आवाज़ नहीं कर सकते, मीन्स हम कम्युनिकेट नहीं कर सकते. तो दैट्स वाई हियर व्हाट इज द व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू ड्राफ्ट अ रिटन मैसेज. सो लर्निंग टू राइट शॉर्ट एंड क्लियर मैसेज इज एन accomplishment, means learning to write short and clear messages and our achievement, right? ये accomplishment हो सकता है हमारा, that each student must have a strong desire. For what reason? To writing a message writing. Now, message writing is, so what happens here, children? The input information for the message usually come in the form of a telephone conversation,
standard instructions may also contain the necessary input for the written message. What I say? The input information for the message usually come in the form of a telephone conversation. Standard instruction may also contain the necessary input for the written message. The receiver of the input information is then required what to convey it into a written message. These messages are usually written on a memo slip. राइट तो क्या होता है वहाँ पर जब मैसेजेस हमें क्या होता है कहीं कहीं जगह मैसेजेस लिखना क्या है बहुत ही जरूरी है वहाँ हम टेलीफोनिक कन्वर्सेशन नहीं कर सकते हैं तो ऐसे समझ में जो है हम एक मेमो स्लिप पे जो मैसेज लिख के भेजते हैं तो दैट मैसेज वी हैव टू नो ऐसे मैसेजेस कैसे होने चाहिए वी हैव टू नो द स्किल ऑफ राइटिंग दैट मैसेजेस कि ऐसी मैसेजेस लिखें कि जिसको पढ़ते ही सामने वाले को समझ में आ जाए कि किस वजह से आपने उसका कॉल नहीं उठाया या व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट यू आर नॉट एबल टू टॉक विद दैट और यू आर नॉट एबल टू कम्युनिकेट विद दैट पर्सन सो दैट्स व्हाई चिल्ड्रंस देयर इज अ फॉर्मेट टू राइट द मैसेज राइटिंग सी व्हेन वी आर राइटिंग अ फॉर्मेट देयर इज अ जनरल फॉर्मेट वी हैव टू गो थ्रू द फॉर्मेट ओके सॉरी दिस इज द फॉर्मेट Right, when we are going to write the message, so first of all what? First of all we have to remember, we have to put the date. कि किस डेट पे आप मैसेज भेज रहे हैं वी हैव यू हैव टू पुट देयर डेट देन आफ्टरवर्ड्स वॉट यू हैव टू राइट द देयर टाइम कि किस टाइम पे आप मैसेज लिख रहे हैं वो आपको लिखना है फिर वहाँ एक लाइन आपको ब्लैंक छोड़नी है ताकि आपका मैसेज जो है नीट एंड क्लीन रहे सामने वाला अच्छे से पढ़ सके उसके बाद आपको क्या लिखना है नेम ऑफ द पर्सन टू हूम द मैसेज इज वॉट इंटेंडेड टू हूम द मैसेज इज इंटेंडेड और डायरेक्टेड दैट इज द सेम मीनिंग डायरेक्टेड मीनिंग इज वॉट इंटेंडेड तो क्या करना है वहाँ पर हमको क्या करना है नेम लिखना है उस पर्सन का जिसे आप मैसेज भेज रहे हैं फिर आपको क्या करना है बॉडी ऑफ द मैसेज लिखना है अब वो मैसेज क्या होना चाहिए मैक्सिमम 4 to 6 लाइन का ही होना चाहिए ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए उसी उतने ही लाइन में आप मैसेज लिखिए ताकि वो मैसेज क्या है सामने वाले को जो है अच्छी तरह से समझ में आ जाए उसके बाद आपको एक लाइन छोड़नी है फिर आपको क्या लिखना है नेम ऑफ द राइटर और सेंडर वी कैन से राइटर मीन सेंडर जो मैसेज भेज रहा है जो लिख रहा है वही सेंड करेगा मैसेज तो नेम ऑफ द सेंडर यू हैव टू राइट ओवर देयर राइट अगेन आई एम रिवाइजिंग व्हाट इज द what format of the message writing so generally what we have to do first of all we go to the message and then we have to type what we have to write the we have to type the date then after what are the particular time that we have to type send a little bit space we have to leave then after we have to write what name of the person whom the message is directed or whom the message is intended then we have to what write the body of the message right then afterwards what we little bit space we have to leave then after we have to write the name of the sender name of the writer okay I think understood so while write the messages which points we have to keep in our mind to message likhte samay kon kon se points hai that we have to keep in mind see इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमें रिमेंबर रखने चाहिए उसमें से फर्स्ट पॉइंट है क्या वेल इन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिटेल शुड बी रिटन तो हमें वहाँ क्या लिखना है कि वनली वी शुड राइट वनली द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स है वही हमको उसमें लिखना है कि हमारे मन में कुछ भी है जो हमें मालूम है उसके बारे में तो लेंथी डिस्क्रिप्शन वी शुड नॉट राइट वनली वॉट वी हैव टू राइट वी शुड राइट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स वनली नेक्स्ट इज वर्ड गिवेन नो न्यू इंफॉर्मेशन शुड बी एडेड सो हमें क्या नहीं करना है वी शुड नॉट ऐड वी डू नॉट ऐड एनी न्यू इंफॉर्मेशन कि एनी न्यू इंफॉर्मेशन वी हैड सो वी डू नॉट ऐड एनी न्यू इंफॉर्मेशन थर्ड वर्ड गिवेन थर्ड पॉइंट वर्ड वी हैव टू कीप इन माइंड इन वी हैव टू कीप इन आवर माइंड ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस शुड बी यूज तो हमें क्या करना है जो सेंटेंस हमने लिखा है
उसे हमें रीड करना है, कभी फटाफट टाइप करते समय हम कभी सम आर्टिकल्स और एनीथिंग वी लेफ्ट, सो ग्रामेटिकली हमें चेक करना है क्या कि उसमें कोई भी सेंटेंस जो हमने लिखी इसमें मिस्टेक तो नहीं है. मीन्स वॉट, यूज ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस. मीन्स विच टाइप ऑफ सेंटेंस वी हैव टू यूज, वी हैव टू यूज ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस, राइट. नेक्स्ट वॉट वी हैव टू डू, इनडायरेक्ट एंड रिपोर्टेड स्पीच शुड बी यूज. तो हियर वॉट वी हैव टू डू, वाइल राइट द मैसेज इन विच स्पीच वी हैव टू राइट, नॉट डायरेक्ट स्पीच, वी हैव टू राइट इनडायरेक्ट स्पीच. मैं वॉट वी हैव टू से इनडायरेक्ट स्पीच, वी से इनडायरेक्ट एंड रिपोर्टेड स्पीच में हमको सेंटेंस लिखना है. हमको सेंटेंस लिखते समय क्या ध्यान में रखना है कि हमारा जो सेंटेंस है इनडायरेक्ट में रहना चाहिए. इनडायरेक्ट मीन्स रिपोर्टेड स्पीच में हमारा सेंटेंस मस्ट होना चाहिए. हमें कौन सा सेंटेंस लिखते समय जो सेंटेंस फ्रेम कर रहे हैं तो हमें वहाँ कौन सी स्पीच यूज करनी है, इनडायरेक्ट स्पीच मीन्स रिपोर्टेड स्पीच ही यूज करनी है. नेक्स्ट वर्ड दिस इज टू कीप इन आर माइंड. नेक्स्ट इज वर्ड सिंपल एंड क्लियर मैसेज, नो अब्रीवेशन. अब्रीवेशन मीन्स एक्रोनिम्स, हमको शॉर्ट फॉर्म कुछ भी नहीं यूज करना है. वहाँ पर हमें क्या करना है, हमें वहाँ पर सिंपल लैंग्वेज यूज करना है. एब्रीवेशन मीन्स शॉर्ट फॉर्म जो बच्चे लिखते हैं तो उसे लिखने के लिए हमें क्या करना है, अवॉइड करना है. वहाँ नो एब्रीवेशन, कोई भी शॉर्ट फॉर्म नहीं लिखना है. हमें सिंपल सेंटेंस बनाना है और हमारा मैसेज जो होना चाहिए वो एकदम क्लियर होना चाहिए ताकि सामने वाले पढ़े और उसे तुरंत वो क्या हो समझ में आ जाए. नेक्स्ट गिवन, चेक बिफोर यू सबमिट एंड सेंड. तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो मैसेज जो है हमें वो भेजने से पहले जो हमने मैसेज लिखा हुआ है उसे हमें चेक करना चाहिए. हाँ, आपको क्या करना चाहिए, यू हैव टू चेक योर मैसेज बिफोर सेंडिंग और सबमिटिंग इट. मीन्स बिफोर सबमिटिंग, बिफोर सेंडिंग, वट एवर यू रिटन दैट मैसेज यू हैव टू रीड कि उसके अंदर कुछ वर्ड छूट तो नहीं गया है, कुछ स्पेलिंग छूट तो नहीं गई है, कुछ मिस्टेक तो नहीं हो गया. वेन यू रीड अगेन यू कम टू नो एनी मिस्टेक है वो आपको समझ में आएगा. यू कम टू नो यू कैन रेक्टिफाई दैट मिस्टेक. नेक्स्ट इज वॉट, यूज फ्रेंडली एंड पोलाइट टोन. जब हम मैसेज लिख रहे हैं तो हमको क्या करना चाहिए, वो मैसेज कैसा होना चाहिए, वो मैसेज फ्रेंडली और पोलाइट होना चाहिए. तो हमें क्या करना है, यूज रीडर. यू रीडर के लिए जो मैसेज हम लिख रहे हैं वी हैव टू यूज फॉर रीडर व्हाट, फ्रेंडली एंड पोलाइट टोन. तो हमारा सेंटेंस कैसा होना चाहिए, फ्रेंडली होना चाहिए और पोलाइट होना चाहिए. नेक्स्ट वर्ड दिस इज अवॉइड पन एम्बिग्विटी एंड विटिसिज्म. ऑलरेडी आई रिटन पन, एम्बिग्विटी और विटिसिज्म का मतलब क्या होता है, जोक होना चाहिए. तो वट वी हैव टू डू, वी हैव वाइल राइटिंग द मैसेज वी शुड, वॉट वी डोंट डू. सी हियर ऑलरेडी आई मेक पिक्चर ऑल्सो वट वी हैव टू डू एंड वट वी शुड नॉट डू. सो वट एवर सेंटेंसेस, सी whatever sentences are not fit for the message that we have to avoid. So what we have to do, which sentences we have to avoid, we have to avoid pun, ambiguity and witticism. So all these would only create what, confusion when we use what pun, ambiguity or witticism. So these all things what it will be create in reader's mind what, confusion. So any misreading in such cases may lead to a chaotic situation. या एक दूसरे से हम क्या कहने का मतलब है कि जब हम सेंटेंस भेज रहे हैं या सेंड कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें पन, एम्बिग्विटी और विक्टिसिज्म नहीं यूज़ करना है. बिकॉज ईच एंड एवरीबडीज मूड इज नॉट लाइक यू. सोचने की जो पढ़ने के बाद जो मीनिंग लेता है तो सबका आपके जैसा माइंड नहीं है. तो ये क्या कर सकता है, ये सामने वाले को आपका जो मैसेज भेजा उसे समझने में कन्फ्यूजन कर सकता है या उसको मिस मीनिंग भी ले सकता है. तो बिकॉज ऑफ दैट हमें क्या करना है कि हमें वहाँ पर अनएम्बिग्युटी और विक्टिसिज्म अवॉइड करना है मैसेजेस राइटिंग में, राइट चिल्ड्रंस. सो इन दिस वे वी कंप्लीटेड व्हाट इज द व्हाट, ड्राफ्टिंग ऑफ वर्चुअल
मैसेजेस। सो हमने क्या पढ़ा, हमने लास्ट लेक्चर में मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि फर्स्ट लेक्चर में हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा ड्राफ्टिंग वर्चुअल मैसेजेस का, तो वर्चुअल मैसेजेस क्या है उसमें पढ़ा, फिर वर्चुअल मैसेजेस किसके थ्रू होता है, कम्युनिकेशन के थ्रू होता है, तो हमारा कम्युनिकेशन कितने टाइप्स का वो हमने पढ़ा, फिर हमने टाइप ऑफ मैसेजेस पढ़े, टाइप ऑफ हमने वर्चुअल मैसेजेस क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वर्चुअल मैसेजेस दैट वी लर्न, देन आफ्टरवर्ड्स हाउ मेनी टाइप ऑफ वर्चुअल मैसेजेस दैट आल्सो वी आई एक्सप्लेन पॉइंट वाइज, देन अकॉर्डिंग टू दैट व्हाट इज द इम्पॉर्टेंट ऑफ दैट वर्चुअल मैसेजेस सेंडिंग द वर्चुअल मैसेजेस, एंड टूडे वी लर्न व्हाट मैसेज राइटिंग, देन व्हाट इज द फॉर्मेट ऑफ मैसेज राइटिंग दैट आल्सो वी स्टडीज टूडे, देन आफ्टरवर्ड्स वाइल राइटिंग द मैसेज विच पॉइंट्स वी हैव टू कीप इन आवर माइंड। नाउ we should go to the what one example which is live example given in the textbook, right children? Live example given in our textbook, that example we are going to read, हमारे textbook में जो example दिया है वो मैं पढ़ रही हूँ। So देखिए आप, see you receive a telephone call from your mother's office when she is not at home, you have the following conversation with the speaker but you have to go for your tuition class, right? So you leave a message for your mother. So what is the given question? Write the message within 50 words using the information given below. Do not add any new information. यहाँ पर देखिए clear लिखा है, do not add any new information. तो यहाँ पर क्या दिया है कि फोन पे यार वॉट फोन आया है किसका, फ्रॉम योर मदर्स ऑफिस, हाँ दैट इज फोन, यू आर एट होम बट योर मदर इज नॉट एट योर होम, सो तो वॉट कन्वर्सेशन इज गोइंग ऑन, अकॉर्डिंग टू दैट यू हैव टू राइट अबाउट मैसेज, वाई बिकॉज यू हैव टू गो टू योर ट्यूशन क्लास, सो यू एट दैट टाइम इट इज अर्जेंट मैसेज, सो यू आर नॉट एबल टू एट पर्टिकुलर टाइम टू मीट योर मदर एंड गिव द मैसेज, क्योंकि उसके बाद हम कभी कभी भूल भी जाते हैं, सो दैट्स वाई वॉट हियर यू हैव टू राइट द मैसेज, सो दैट मैसेज यू हैव टू राइट, हाउ मेनी वर्ड्स यू हैव टू राइट दैट मैसेज, यू हैव टू राइट इन 50 वर्ड्स, राइट, बाई यूजिंग 50 वर्ड्स यू हैव टू राइट द मैसेज, एंड दैट मैसेज यू हैव टू राइट इन दिस वे योर मॉम कैन अंडरस्टूड, राइट। So here what they given another point, you should not add any new information, कुछ भी नया information आपको add नहीं करना। So now we have to go to read what conversation going on between Ambuj and Mr. Rastogi. Mr. Rastogi is who? He is from a mother's office person and Ambuj is what? You, maybe you or जो बच्चा है वो है जिसकी माँ के ऑफिस से फोन आया है, तो यहाँ पर अंबुज मीन्स यू एंड मिस्टर रस्तोगी मीन्स योर मदर्स ऑफिस फेलो, ओके। नाउ आई एम स्टार्ट द कन्वर्सेशन, रीडिंग द कन्वर्सेशन। अंबुज, हेलो मिस्टर रस्तोगी, हेलो, मे आई स्पीक टू मिस दीक्षित प्लीज, मिसेस दीक्षित प्लीज, आई एम नरेश रस्तोगी फ्रॉम द ऑफिस। व्हाट, when phone bell is ring, अंबुज ने पिक किया फोन और अंबुज बोल रहा है हेलो, सो वहाँ पर क्या हो रहा है, मदर के ऑफिस से मिस्टर रस्तोगी बोल रहे हेलो, मे आई स्पीक टू मे मिस दीक्षित प्लीज, मिसेस दीक्षित प्लीज, सो आई एम वॉट, आई एम नरेश रस्तोगी फ्रॉम द ऑफिस। सो अंबुज वॉट गिव अ रिप्लाई, मॉम इज नॉट एट होम राइट नाउ, ही सेज वॉट, मॉम इज नॉट एट होम राइट now, Mr. Rastogi again replied, given what, in that case can you give her message, what he say, in that case means when your mother is not present, in this case can you give her a message, it is urgent, please tell her that, what he say please tell her that the meeting fixed for tomorrow has been rescheduled, ask her to check her mail as soon as possible for the details, please don't forget to inform her, what Mr. Rastogi say, Mr. Rastogi yahan keh rahe hain,
कि जब अंबुज बोल रहा कि हिज मदर इज नॉट एट होम राइट नाउ, तो मिस्टर रस्तोगी वुड से सो इन दैट केस कैन यू गिव माई मैसेज टू योर मदर, इट इज़ वेरी अर्जेंट. सो ही से अगेन, प्लीज टेल योर मदर वॉट द मीटिंग एट फिक्स्ड टुमारो. द मीटिंग का शेड्यूल क्या हो गया, कल के लिए फिक्स हुआ. सो यू हैव टू वॉट से आस्क योर मदर टू चेक हर मेल एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी क्या करें, अपना मेल चेक करें. प्लीज डोंट फॉरगेट टू इन्फॉर्म हर, कि भूलना मत. उनको भी मालूम है, बच्चे भूल जाते हैं, इसलिए वो भी यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि डोंट फॉरगेट टू इन्फॉर्म हर. सो अंबुज को कहाँ जाना है, ट्यूशन क्लास जाना है, इसलिए अंबुज क्या कर लेगा, उनको एक मैसेज लिख के भेज देगा मोबाइल से. नाउ सी अंबुज वॉट रिप्लाई, डोंट वरी आई विल टेल हर एज सुन एज सी रिटर्न. तो ये मैसेज कब का है, 14 फेब 3013, यहाँ बुक में डेट दिया है, बट आई दिस ऑल आई एंसेस मेक इन डिसम्बर प्री प्रिपेयर. सो मैंने मेरी मर्जी से डेट यहाँ डाल दिया है, तो यू कैन पुट इन आंसर एनी डेट. नाउ दिस इज जनवरी मंथ इज गोइंग ऑन, सो इन दिस मंथ यू कैन पुट अकॉर्डिंग टू यू डेट. इट्स नॉट कंपल्सरी कि यहाँ 14 फेब 3:30 दिया है, तो 14 फेब क्या है, 2020 का 14 फेब जो है पास हो गया है, वो चला गया है. सो यहाँ पर मैंने 10 दिसंबर डाला है, आप चाहिए तो अभी जनवरी की डेट डाल सकते हो. ओके, अकॉर्डिंग टू यू. सो इन फॉर्मेट ऑल्सो ऑलरेडी आई सो न्यू फॉर्मेट. फॉर्मेट में क्या करना है, पहले आपको हाँ डेट डालनी है, तो मैंने डेट डाली है 10 दिसंबर 2020. आप अपने मर्जी से डेट डालिए, फिर उसके बाद टाइम लिखना है, राइट. तो फॉर्मेट में मैंने आपको बना के दिया है, उसके बाद क्या लिखना है, आपको टाइम लिखना है. सो आई हियर रिटर्न 10:45 AM, राइट. सो नाउ नेम ऑफ द पर्सन टू हुम द मैसेज इज डायरेक्टेड, क्या करना है, उस पर्सन का नाम लिखना है जिसको आप मैसेज भेज रहे. तो यहाँ किसको मैसेज भेजा जा रहा है, मॉम को, राइट. तो यहाँ पर लिखना है, अभी हम मैसेज की बॉडी लिखेंगे. मिस्टर रस्तोगी फ्रॉम द ऑफिस कॉल्ड अप टू से दैट द मीटिंग फिक्स्ड फॉर टुमारो हैज बीन रीशेड्यूल्ड. ही वॉन्ट्स यू टू चेक यू मेल एज सुन एज पॉसिबल फॉर द डिटेल्स, ही सेड इट वॉज अर्जेंट. अभी क्या किया, यहाँ पर अंबुज ने मैसेज डाला है, कभी 10 दिसंबर 2020 को अंबुज ने मैसेज डाला अपनी मम्मी को, टाइमिंग क्या था 10:45 का, यहाँ पर किसको मैसेज भेजा गया है, पर्सन का नाम क्या है, दैट इज मोम. अभी बॉडी में क्या लिखा है, मिस्टर रस्तोगी का जो फोन आया था, क्या फोन आया था, जो मीटिंग जो दैट द मिसिंग फिक्स फॉर टुमारो, जो मीटिंग फिक्स हुई थी टुमारो के लिए, हैज़ बीन रीशेड्यूल, उसको क्या हो गया है, रीशेड्यूल हुआ है. सो ही वॉन्ट, हु वॉन्ट, मिस्टर रस्तोगी वॉन्ट वॉट, यू हैव टू चेक योर मेल एज सुन एज पॉसिबल फॉर डिटेल, पूरी डिटेल्स को जानने के लिए मिस्टर रस्तोगी चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द अपना मेल चेक करें. ये क्या है, ही सेड इट वॉज अर्जेंट, इट इज़ वॉट वेरी अर्जेंट, दैट्स वाई ही वॉन्ट, यू हैव टू चेक योर मैसेज क्विकली. सो हु इज सेंडर नेम, वी हैव टू राइट जो मैसेज लिख रहा है. सो हु इज सेंडिंग मैसेज, दिस मैसेज इज सेंडेड बाय अंबु. सो आई रिटन हियर नेम. सो मैंने यहाँ पर कौन कौन से पॉइंट्स ध्यान रखे हैं मैसेज को भेजते समय, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने क्या किया, फॉर्मेट को ध्यान में रखा है, मैंने डेट लिखा, टाइम लिखा, जिसको मैं मैसेज भेज रही हूँ वो लिखा मैंने, मैसेज की बॉडी लिखी, सेंटेंस को ध्यान में रखा कि उसमें कुछ ग्रामेटिकल मिस्टेक ना हो, सिंपल लिखा सेंटेंस ताकि मॉम को समझ में आ जाए, और किसने मैसेज भेजा है वो सेंडर का नाम भी मैंने लिखा, और कौन से पॉइंट्स मैंने लिखा वहाँ पर ध्यान में रखा है कि जब मैसेज लिख रही हूँ मैं, तो इसमें मैंने क्या किया, अननेसेसरी वर्ड्स नहीं यूज किए हैं, मैंने मेरा कुछ उसमें ज्वाइंट नहीं किया, कुछ न्यू मैंने नहीं लिखा है, अपना जो है सिर्फ मैंने क्या लिखा है, जो इम्पोर्टेंट डिटेल्स है वही मैंने लिखा है, कुछ नया मैसेज उसमें, न्यू आइडियाज़ मेरे उसमें मैंने ऐड नहीं किए हैं. मैंने ध्यान दिया है कि मेरा सेंटेंस जो है ग्रामेटिकली करेक्ट रहे, इसमें कुछ भी मिस्टेक नहीं रहे, और सेंटेंस मैंने किस स्पीच में लिखा है, मैंने इनडायरेक्ट मीन्स रिपोर्टेड स्पीच में मैंने सेंटेंस लिखने की कोशिश की है, और मेरा जो मैंने मैसेज लिखा है मैंने कोशिश किया कि वो लैंग्वेज क्या हो, सिंपल हो, मैंने कोई भी शॉर्ट फॉर्म, देखो एक्रोनिम्स मीन्स एब्रीवेशन, मैंने कोई भी शॉर्ट फॉर्म नहीं यूज़ किया है, तो उसे मैंने एक बार पढ़ लिया है,
अभी मैं एक बार पढ़ रही हूँ. मॉम, मिस्टर रस्तोगी फ्रॉम द ऑफिस कॉल्ड अप टू से दैट मीटिंग फिक्स्ड फॉर टुमारो हैज बीन रीशेड्यूल्ड. ही वॉन्ट्स यू टू चेक योर मेल एज सून एज पॉसिबल फॉर द डिटेल्स. ही सेड इट वॉज अर्जेंट. तो मैंने एक बार इसको पढ़ के चेक कर लिया है. चेक करने के बाद मैंने देख लिया कि मेरा मैसेज क्या है. मेरे सेंटेंस ईजी है, अच्छे से समझ में आएंगे. और मैंने यहाँ क्या किया है, पोलाइट वर्ड्स यूज किए हैं फ्रेंडली नेचर के. और मैंने कुछ भी यहाँ पर मस्ती मजाक के वर्ड्स नहीं यूज किए, कोई पन नहीं यूज किया, कोई एम्बिग्यूटी और वेक्टिसिज्म के वर्ड नहीं यूज किए हैं. शॉर्ट में लिखा है, कुछ भी कन्फ्यूजन नहीं है. तो सेम वे यू ऑल्सो राइट इन एग्जाम, राइट. सो टूडे चिल्ड्रंस, इन दिस वे आज हमने सीखा कि हाउ टू राइट मैसेज राइटिंग एंड व्हाट इज द फॉर्मेट ऑफ मैसेज राइटिंग, व्हाट पॉइंट्स वी हैव टू कीप इन अवर माइंड व्हाइल राइटिंग द मैसेज राइटिंग, और वन लाइफ एग्जांपल्स आल्सो वी सॉल्व्ड. सो टुडे इन दिस वे वी कंप्लीटेड द होल एक्सप्लेनेशन ऑफ 3.5 ड्राफ्टिंग अ वर्चुअल मैसेजेस, राइट. So next lecture we will do children's remaining part of this chapter, that is icebreakers and brainstorming solving activity. So in next lecture we will what solve icebreakers and brainstorming activity. Thank you children's.